नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मोटर्स एंड मोर पर। और आज की इस वीडियो में मैं आपसे बात करने वाला हूँ रॉयल इनफील्ड मीटियोर 350 के बारे में। और ये जो मोटरसाइकिल है ये मेरे हिसाब से अगर आप एक 350 सीसी के सेगमेंट में बात करोगे या फिर ये जो 300 से 350 सीसी सेगमेंट का जो ब्रैकेट होता है उसमें बात करोगे या फिर आप कीमत के हिसाब से 2 से 2.5 लाख रुपए का जो बजट होता है उसके अंदर बात करोगे और मुझसे पूछते हैं कि भैया आपके हिसाब से कौन सी वो मोटरसाइकिल बेस्ट होगी जो कि आप इस बजट में खरीदने के लिए सजेस्ट करेंगे या फिर आप अपने लिए पर्सनली खरीदेंगे, तो फिर मैं आपके सामने नाम लूँगा रॉयल इनफील्ड मीटियोर 350 का। और पिछले 15 दिन से मैं ये रॉयल इनफील्ड मीटियोर 350 ही चला रहा हूँ और अब तक मैं ये मोटरसाइकिल यही कोई 850 किलोमीटर से ज़्यादा चला चुका हूँ और हर एक तरीके की रोड कंडीशन में मैं इसको चला चुका हूँ और इसका माइलेज टेस्ट भी किया हुआ। और माइलेज टेस्ट वाली जो वीडियो है वो ऑलरेडी अपलोड हो चुकी है, उसकी लिंक मैंने आपको ऊपर आई बटन में दे दी है, नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी या फिर इस वीडियो के एंड पेज पर भी वो वीडियो आ जाएगी। तो दोस्तों अगर आपको इसके माइलेज के बारे में जानना होगा तो आप वो वीडियो देख सकते हैं। और ये जो भी मोटरसाइकिल मैं लॉन्ग टर्म के लिए एक्सपीरियंस करता हूँ उनकी अपडेट मैं आपको इंस्टाग्राम पर भी देता रहता हूँ। तो दोस्तों आप मुझे इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं, जो इंस्टाग्राम की लिंक है वो मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी है। और बाकी अगर आपको हमारी वीडियोस अच्छी लगती है तो फिर मैं आपसे उम्मीद करता हूँ कि आप वीडियोस को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन वाली बेल को भी ऑल पर जरूर करेंगे। और अब आते हैं अपने मुद्दे पर कि क्यों मैं आपको बोल रहा हूँ कि जो रॉयल इनफील्ड मीटियोर 350 है ये एक बेस्ट 350 मोटरसाइकिल है और मैं अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको बताता हूँ। तो दोस्तों देखिए, वैसे तो ये जो प्राइस ब्रैकेट है ना 2 से 2.5 लाख रुपए का, और अगर आप ये 300 350 सेगमेंट की बात करते हैं तो वैसे तो इस सेगमेंट में और भी बहुत सारी मोटरसाइकिल आती है। खुद रॉयल इनफील्ड की क्लासिक 350 आती है और उसके अलावा अगर आप जावा में देखेंगे तो जावा की भी आती है, जैसे कि जावा 42 हो गई या फिर उनकी क्लासिक आती है वो हो गई, या फिर अगर आप एसडी में देखेंगे तो एसडी में स्क्रैम्बलर आती है और एसडी की रोस्टर आती है जो कि इसी प्राइस ब्रैकेट की मोटरसाइकिल है और इसी तरह की वो भी मोटरसाइकिल होती है, इसी सेगमेंट में वो आती है। या फिर आप होंडा हाइनेस को भी कह सकते हैं, वो भी इसके लिए काफ़ी तगड़ा राइवल है। मतलब कंपटीशन तो आज के टाइम में इस सेगमेंट में पूरा तगड़ा है और सारी की सारी मोटरसाइकिल देखने में काफ़ी अच्छी लगती है और सभी के डिज़ाइन काफ़ी अच्छे होते हैं। लेकिन अगर आप डिज़ाइन लैंग्वेज में एक प्रॉपर क्रूज़र मोटरसाइकिल देखेंगे तो फिर जावा की जो 42 है या फिर क्लासिक है वो भी क्रूज़र की जैसी नहीं दिखती है। हालांकि जो ये एसडी की जो रोडस्टर है वो थोड़ी थोड़ी क्रूज़र टाइप की दिखती है, लेकिन प्रॉपर एक टिपिकल अगर आप क्रूज़र मोटरसाइकिल के हिसाब से देखोगे तो फिर आपको जैसा इसका ये मीटियोर का डिज़ाइन है ऐसी मोटरसाइकिल सेगमेंट में और नहीं मिलेगी। देखने के मामले में बिल्कुल बिल्कुल जैसी क्रूज़र होती है वैसी आपको दी जाती है। पीछे बैकरेस्ट दे रखा होता है, आगे आपको काफ़ी बड़ी विंडशील्ड दी जाती है, राउंड शेप मिरर्स हो गए। तो मतलब पहला रीज़न तो यही हो गया कि जो अपने लिए एक बिल्कुल प्रॉपर क्रूज़र मोटरसाइकिल देख रहे हैं तो फिर तो आपके पास इससे बेस्ट ऑप्शन कोई और दूसरा है ही नहीं। बिल्कुल टिपिकल एक क्रूज़र जैसी तो आपको इस प्राइस ब्रैकेट में यही मोटरसाइकिल मिलने वाली है। और इंजन और परफॉर्मेंस के मामले में इसमें आपको 350 सीसी का एक एयर कूल्ड इंजन दिया जाता है। 5 स्पीड गियर बॉक्स के साथ ये मोटरसाइकिल आती है और जो पावर फिगर्स है वो आपके डिस्प्ले पर आ जाएगी। ये यही कोई लगभग आपकी 20 bhp के आसपास की पावर और यही कोई 27 न्यूटन मीटर के आसपास का टॉर्क निकालती है ऑन पेपर। और प्रैक्टिकली परफॉर्मेंस के मामले में देखिए, इसका करैक्टर ऐसा तो नहीं है कि ये बिल्कुल आपको झूझा करा देगी या फिर ये बहुत तेज चलेगी, इसका एक्सेलरेशन बहुत क्विक है या फिर कहीं पर आपको ऐसा लगेगा कि आपको कहीं पर पावर का बहुत ज़्यादा बूस्ट मिल रहा है। ऐसा नेचर तो इस मोटरसाइकिल का नहीं है। लेकिन वाइब्रेशंस और रिफाइनमेंट के मामले में ये जो नया रॉयल इनफील्ड का 350 सीसी का इंजन है ये काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड हो चुका है और इसमें अब काफ़ी कम वाइब्रेशंस बची है। मतलब अगर आप इसको 80 से ऊपर ही लेकर के जाते हैं तो तभी जा करके आपको वाइब्रेशंस फील होनी शुरू होंगी, उससे पहले आपको कोई भी ऐसी खास वाइब्रेशंस इस मोटरसाइकिल के साथ फील नहीं होने वाली है। और एक चीज़ जो कि ये रॉयल इनफील्ड के 350 सीसी इंजन और ये 5 स्पीड गियर बॉक्स को बाकी कॉम्पिटिशन की मोटरसाइकिल से बिल्कुल अलग कर देता है, तो दोस्तों वो है इसके गियर बॉक्स का रेशो। मतलब कि इसके गियर्स ऐसे हैं कि आप इसको सेकंड गियर में आराम से उठा सकते हैं। और अगर आप ट्रैक्टेबिलिटी की बात करते हैं, मतलब कि इंजन की कैसी ट्रैक्टेबिलिटी होती है, गियर बॉक्स के साथ कैसा कॉम्बिनेशन है, तो दोस्तों आप इस मोटरसाइकिल को 5th गियर में आराम से 30 की स्पीड पर काफ़ी आराम से चला सकते हैं। बाकी अगर आप सेगमेंट की और मोटरसाइकिल को देखोगे, जैसे कि एसडी आती हैं या फिर जावा आती हैं या फिर जो होंडा की आती है, उनके गियर रेशोज कुछ ऐसे हैं कि वो मोटरसाइकिल 20 से ऊपर की स्पीड पर तो सेकंड गियर ही लेती है और अगर आप 5th गियर की बात करोगे तो लगभग आपकी यही कोई 50 के आसपास की स्पीड पर जाकर के वो 5th गियर को अच्छे से पकड़ती है। और ये मोटरसाइकिल 5th गियर को 30 की स्पीड पर ही काफ़ी आराम से पकड़ लेती है। मतलब कि आप 30 से लेकर के 120 तक इसको 5th गियर में आराम से चला सकते हैं। और इसके इंजन के बारे में एक बात तो मैं आपको बतानी ही भूल गया था कि भैया आप इस मोटरसाइकिल को 1000 आरपीएम से लेकर के 5-6 हज़ार आरपीएम तक रैव करिए। आप कितना भी इस मोटरसाइकिल को रैव करिए, कैसे भी चलाइए, देखिए वाइब्रेशन तो हायर आरपीएम पर आ जाती है, लेकिन जो इसकी एग्जॉस्ट की साउंड है वो ऐसी ही 1000 आरपीएम पर होती है, ऐसी ही 5000 आरपीएम पर होती है। मतलब कि इसकी नॉइज़ जो है ना, मतलब जो एग्जॉस्ट साउंड होती है कि इंजन में बदल जाती है, हाई आरपीएम पर जाकर के कुछ थोड़ी नॉइज़ आ जाती है, वो इस मोटरसाइकिल में बिल्कुल भी नहीं आती है। और कहो तो मैं आपको सुनवा भी देता हूँ।
और इस बात का ऐसे मतलब खड़ी मोटरसाइकिल में इतना ज़्यादा पता नहीं चलता। ये चीज़ आप खुद से एक्सपीरियंस करते हैं जब आप मोटरसाइकिल को चलाते हैं और आप 20 से 120 तक मोटरसाइकिल को लेकर के जाते हैं, तब आपको पता चलता है कि हाँ, जो इसकी एग्जॉस्ट साउंड है वो किसी भी आरपीएम पर, किसी भी स्टेट पर इतनी ज़्यादा बदलती नहीं है। और हैंडलिंग, स्टेबिलिटी, सस्पेंशन, सीट, कंफर्ट, स्पेस, सिटिंग पोस्चर, इस सब के बारे में मैं आपको एक ही बार में सारा कंक्लूड कर देता हूँ कि इस सब के बारे में मेरा इस मोटरसाइकिल पर क्या कहना है। तो भैया पहले बात करते हैं सीट हाइट के मामले में। तो दोस्तों इसकी सीट हाइट है लगभग 765 mm और मेरी हाइट है 6 फीट। अब दोस्तों देखिए 765 की सीट हाइट से पता चलता है कि ये शॉर्ट राइडर के लिए भी काफ़ी अच्छी मोटरसाइकिल होगी। और मैं यहीं कि यहीं आपको इसका कर्वेट भी बता देता हूँ, क्योंकि जब आप मोटरसाइकिल को हैंडल करते हैं तो कर्वेट भी मैटर करता है। तो दोस्तों इसका कर्वेट तो वही कोई 190 किलो के आसपास चला जाता है और सीट हाइट हो गई आपकी 765 mm। तो दोस्तों देखिए मेरी हाइट 6 फीट है और मुझे इस मोटरसाइकिल के साथ कोई भी दिक्कत नहीं आ रही है और मेरा पोस्चर कुछ ऐसा आता है, काफ़ी रिलैक्स पोजीशन में मैं होता हूँ, मुझे कोई भी दिक्कत नहीं आती है। तो दोस्तों अगर आपकी हाइट ज़्यादा भी है, आप 6 फुट के आसपास है, तब भी आप इस मोटरसाइकिल को काफ़ी कंफर्टेबल होकर के चला लेंगे और आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप थोड़ा नीचे बैठे हैं या कुछ ज़्यादा ही आपके लिए मोटरसाइकिल छोटी हो गई है, ऐसा आपके लिए तब भी नहीं होगा। लेकिन वहीं के वहीं अगर आपकी हाइट थोड़ी कम भी है, आप 5.5 फुट के आसपास है, तो फिर आपको ऐसा नहीं लगेगा कि आप थोड़ी बड़ी मोटरसाइकिल चला रहे हैं, क्योंकि सीट हाइट काफ़ी कम है। तो दोस्तों मतलब आपकी हाइट कम है तब भी आप इस मोटरसाइकिल को चला सकते हैं, आपकी हाइट ज़्यादा है तब भी आप इस मोटरसाइकिल पर कंफर्टेबल रहेंगे। बिल्कुल एक जो बैलेंस सिटिंग पोस्चर होता है, जो सीट हाइट होती है, वो इस मोटरसाइकिल की है। वहीं पर अगर आप बात करते हैं हैंडलिंग के मामले में, तो दोस्तों 190 किलो का वेट मैंने आपको बताया, लेकिन हैंडल करने में इस मोटरसाइकिल को आपको वाकई में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। ये इसका एक काफ़ी स्ट्रॉन्ग पॉइंट हो जाता है। दूसरा वहीं पर अगर आप बात करते हैं स्टेबिलिटी की, तो दोस्तों इसके रियर में आता है 140 सेक्शन का टायर और यकीन मानिए जितनी स्टेबल ये मोटरसाइकिल चलती है उतनी तो रॉयल एनफील्ड की अब नई वाली क्लासिक भी नहीं चलती है, स्टैंडर्ड भी नहीं चलती है। आप इस मोटरसाइकिल को मतलब अगर आप 100 की स्पीड पर चला रहे हैं, 100 की स्पीड पर भी इस मोटरसाइकिल से शार्प टर्न ले सकते हैं, आप काफ़ी क्विक लेन चेंज कर सकते हैं, आपको कर्व पर ज़्यादा मोटरसाइकिल की स्पीड डाउन नहीं करनी पड़ती है या फिर आपको ज़्यादा ब्रेक्स नहीं लेने पड़ते हैं। काफ़ी आराम से ये मोटरसाइकिल मतलब हर एक सिचुएशन में स्टेबल रहती है। स्टेबिलिटी के मामले में इस मोटरसाइकिल से काफ़ी इंप्रेस हुआ हूँ। और सीट स्पेस और कंफर्ट के मामले में भी देखिए राइडर के लिए तो ये मोटरसाइकिल पूरी प्रॉपर अच्छे से कंफर्टेबल है। आप कैसी भी सिचुएशन में चलाओ, आपको कंफर्ट के मामले में कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है और स्पेस भी इसकी सीट पर काफ़ी अच्छा होता है। तो दोस्तों जो लोग थोड़े हेल्थी होते हैं उनके लिए भी ये मोटरसाइकिल काफ़ी अच्छी हो जाती है और काफ़ी स्पेशियस ये मोटरसाइकिल है। और अगर आप पिलियन के हिसाब से ही बात करते हैं तो फिर मैंने पिलियन सीट पर भी बैठ करके इस मोटरसाइकिल पर राइड की है और पिलियन और राइडर दोनों के लिए ये मोटरसाइकिल काफ़ी कंफर्टेबल होती है। आप पिलियन के साथ भी काफ़ी अच्छे से लॉन्ग राइड को एंजॉय कर सकते हैं इस मोटरसाइकिल के साथ। ब्रेक्स के मामले में इसमें डुअल डिस्क ब्रेक और डुअल चैनल एबीएस दिया जाता है और ब्रेक्स की परफॉर्मेंस के मामले में अगर मैं काफ़ी कम शब्दों में कहूँ तो बिल्कुल एकदम परफेक्ट ब्रेकिंग कॉम्बिनेशन इसका है। आप कितनी भी स्पीड में कैसी भी कंडीशन में इसको चलाइए, ये काफ़ी अच्छे से ब्रेक्स ले लेती है और एबीएस भी वाकई में काफ़ी अच्छे से काम करता है। तो मतलब ब्रेक्स के मामले में आपको इससे कोई शिकायत नहीं आने वाली। और एक जो वीडियो के शुरू से ही मैं आपसे इसके कॉम्पिटिटर्स या फिर इसके राइवल्स के बारे में जिक्र कर रहा हूँ कि आज के टाइम में रॉयल एनफील्ड को टक्कर देने के लिए मार्केट में होंडा भी अवेलेबल है, यज़दी अवेलेबल है और जावा भी आ रही है। मतलब कि आज के टाइम में रॉयल एनफील्ड के लिए थोड़ी सी परेशानियां बन चुकी है। लेकिन दोस्तों अगर आप अभी भी सर्विस या फिर मेंटेनेंस के मामले में बात करते हैं या फिर आप आफ्टर सेल सर्विस के बारे में बात करते हैं या फिर अपनी बाइंग एक्सपीरियंस के मामले में बात करते हैं, तो दोस्तों रॉयल एनफील्ड को अभी भी कोई भी टक्कर देने के लिए मार्केट में अवेलेबल नहीं है। क्योंकि सर्विस सेंटर्स के मामले में या फिर शोरूम्स के मामले में आज के टाइम में रॉयल एनफील्ड के छोटे से छोटे शहर में आपको 2-2, 3-3 शोरूम मिल जाएंगे। छोटे छोटे कस्बों में ये रॉयल एनफील्ड के शोरूम और सर्विस सेंटर्स खुल चुके हैं। तो मतलब अगर आप अपनी मोटरसाइकिल को कहीं पर भी चलाते हैं, आपको सर्विस से रिलेटेड कोई भी दिक्कत नहीं आएगी। तो दोस्तों ये जो आफ्टर सेल सर्विस वाला फैक्टर होता है या फिर स्पेयर पार्ट की अवेलेबिलिटी वाला एक फैक्टर होता है, उस मामले में रॉयल एनफील्ड को टक्कर देने वाला आज के टाइम में कोई नहीं है और इस मामले में आज भी रॉयल एनफील्ड ही सेगमेंट लीडर है। तो दोस्तों देखिए मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से तो मेरा इस मोटरसाइकिल पर यही वर्डिक्ट है कि ये मोटरसाइकिल उन लोगों के लिए बिल्कुल एक बेस्ट मोटरसाइकिल बन जाती है जो अभी ये 350 सीसी के सेगमेंट में या फिर ये जो 2 से 2.5 लाख रुपए का प्राइस ब्रैकेट है उसमें एक ऐसी मोटरसाइकिल देख रहे हैं जो कि देखने के मामले में अच्छी दिखती हो, रोड प्रेजेंस अच्छी हो, एक क्रूजर की जैसी दिखती हो और एक क्रूजर मोटरसाइकिल हो, काफ़ी स्पेशियस हो, कंफर्टेबल हो। और इंजन के मामले में देखिए जिनको बिल्कुल झूंझा वाली परफॉर्मेंस चाहिए, जिनको बिल्कुल तकड़े वाला एक्सेलरेशन चाहिए, उनके लिए तो ये मोटरसाइकिल है नहीं। लेकिन जिनको मोटरसाइकिल आराम से
चलानी है, जिनके लिए रिफाइनमेंट मैटर करती है, जिनको वाइब्रेशन ज़्यादा नहीं झेलनी है, उनके लिए ये एक अच्छी मोटरसाइकिल है। और गियर रेशियोज के मामले में अगर कोई मोटरसाइकिल 30 की स्पीड पर 5th गियर में आराम से चल जाती है, तो इसका मतलब ये होता है कि भैया आप उस मोटरसाइकिल को कैसी भी ट्रैफिक कंडीशन में या फिर कैसी भी कंडीशन में काफ़ी आराम से चला सकते हैं, आपको ज़्यादा गियर शिफ्ट करने की जरूरत नहीं है। तो दोस्तों ये मोटरसाइकिल उन लोगों के लिए भी बिल्कुल एक अच्छी मोटरसाइकिल बन जाती है, एक बेस्ट मोटरसाइकिल हो जाती है, जिन लोगों का ऐसा होता है कि रोज़ उनको ऑफिस जाना है या फिर वीकेंड पर थोड़ी उनको लॉन्ग राइड करनी होती है, मतलब कि सिटी में भी चलानी होती है और लॉन्ग राइड भी करनी होती है, हाईवे पर भी मोटरसाइकिल चलानी होती है। तो दोस्तों उनके लिए भी एक काफ़ी अच्छा ऑप्शन बन जाता है। तो मतलब देखो भाई, अब मेरा यही कहना है कि जिनको अपनी मोटरसाइकिल से परफॉर्मेंस चाहिए, बिल्कुल तकड़े वाला पिकअप चाहिए, बिल्कुल झूझा कर देनी है, उनके लिए तो ये मोटरसाइकिल बिल्कुल भी नहीं है। लेकिन हाँ, जिनको आराम से चलना है, जिनको कंफर्ट चाहिए, जिनको स्पेस चाहिए और एक रिलैक्स पोजीशन में मोटरसाइकिल को चलाना है, उनके लिए ये 350cc सेगमेंट में या फिर 2 से 2.5 लाख रुपए के प्राइस ब्रैकेट में बिल्कुल एक बेस्ट ऑप्शन है। आप इस पर अपने पैसे लगा सकते हैं, आपको कोई भी दिक्कत नहीं आने वाली है। तो दोस्तों मेरे एक्सपीरियंस के हिसाब से ये तो हो गया मेरा वर्डिक्ट। बाकी अब आपके इस मोटरसाइकिल पर क्या विचार है, आपको ये मोटरसाइकिल कैसी लगती है, या फिर और क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आप इस मोटरसाइकिल पर अपने पैसे लगा सकते हैं, या फिर क्या ऐसे रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से आप इस मोटरसाइकिल पर अपने पैसे लगाने से बच सकते हैं, वो आप मुझे कमेंट में बताइए। आपके मन में कोई कंफ्यूजन है, कोई सवाल है, वो भी आप मुझसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और मैंने आपको इंस्टाग्राम का तो वीडियो के शुरू में ही बता दिया था कि जो इंस्टाग्राम की लिंक है वो भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखी, आप वहाँ पर भी मुझसे कोई भी अपने सवाल जवाब पूछ सकते हैं। और बाकी अगर आपको ये मीटियोर के बारे में और डिटेल में जानना है, या फिर इस सेगमेंट की जो और मोटरसाइकिल्स मैंने चलाई हुई हैं जिनको मैंने एक्सपीरियंस किया, उन सभी की वीडियोस की लिंक मैंने आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दी, आप वहाँ से वो वीडियोस भी देख सकते हैं। और बस दोस्तों आज की इस वीडियो में इतना ही, और मैं मिलता हूँ आपसे अपनी अगली वीडियो में।